I think अगर हमारी बहन होती यहाँ पे, she would have been so proud. She's Michelle And she's Sara. And we run Urge by MQ. मैंने और अबीर ने हमने जाके आपको बोला कि हमें डम्पलिंग्स ट्राई करने चाहिए, तो मिशाइल आपा उन्होंने जो है डम्पलिंग्स बनाए हमारे लिए और हमें वो बहुत पसंद आए. हम लोग ने फिर डम्पलिंग्स निकाले. The response was so unexpected. When we started our business, हम लोगों ने काफ़ी oils try किए और जब हम लोगों ने gyoza specially introduce किए हैं, and the best oil so far was Eva cooking oil. If you guys have tried it, I think सबको पता है कि कितना enhance हो चुका है हमारा टेस्ट. और हम लोगों की जो अचीवमेंट्स है, हमारी फैमिली, मेरी मदर देख के, और आई थिंक अगर हमारी बहन होती यहाँ पे, शी वुड हैव बीन सो प्राउड, क्योंकि हम तीनों ने मिलके ये बिजनेस शुरू किया है. एंड नाउ शी इज नॉट हियर. Since we're both students, हमारे लिए ये चीज़ बहुत बड़ी है कि you know this is actually working out. और हम लोग इन्वेस्ट कर सक रहे हैं जगहों पे जो हम एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते थे, especially at this age. If she was here and she saw us shooting in our living room, she would have been so happy, over the moon. But I know she's happy now.